जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कैसे हैं आप सभी? उम्मीदें अच्छी होंगे। आज बात करते हैं एसएससी सीएचएसएल 2021 के बारे में। एक वीक पहले इसका टीयर 3 का रिजल्ट आया था। उसका आज एरर परसेंटेज भी जारी कर दिया गया है। आज मैं इस वीडियो में अपना स्कोर कार्ड शेयर करूँगा, जिसमें मेरे टीयर फर्स्ट, टीयर 2 का स्कोर भी दिया गया है। ये मेरा सीएचएसएल 2021 का स्कोर कार्ड है, जिसमें मेरे पेपर फर्स्ट में 133.49167 मार्क्स थे। टीयर 2 में थोड़ा लक अच्छा नहीं रहा, 58 मार्क्स आए थे, जो एवरेज मार्क्स बोल सकते हैं। इसमें हम टीयर 3 में बात करें तो इंग्लिश में मैंने टाइपिंग की थी। एलडीसी जो हम बोलते हैं पीएसए के लिए, उसमें 0.72% एरर थी, जो काफ़ी अच्छी बोल सकते हैं। और डीईओ के लिए 5.55। डीओ में थोड़ी उम्मीद कम है, लेकिन पीएसए में मार्क्स भी इतने नहीं है। लेकिन देखते हैं, आई होप सो क्या होता है। 27 मार्च को मेरा डीवी है, जाऊंगा, देखते हैं क्या होता है। एक्सपीरियंस तो बुरा ही रहा था, पिछली बार भी टाइपिंग के वक्त गए थे तो काफ़ी दूर सेंटर भी पड़ा है। फाइनल सिलेक्शन की थोड़ी उम्मीद कम है, लेकिन देखते हैं क्या होता है। डीवी है 27 को, जाएंगे। ठीक है, गुड बाय दोस्तों।